दोस्तों सर्दी का मौसम है और सर्दी के मौसम में अक्सर आपके पशुओं को सर्दी लग जाती है। अगर आपके पशुओं को कभी भी सर्दी लग जाए तो आज आपको एक घरेलू नुस्खा बताने जा रहे हैं। ये घरेलू नुस्खा आप अपने घर से ही तैयार कर सकते हैं, आपकी रसोई घर से और कुछ जड़ी बूटियों से। आप देख रहे हैं ये है तुलसी का पौधा। तुलसी की कुछ पत्तियां लेनी है आपको लगभग 20 ग्राम, और आपको बड़ी इलायची लेनी है। आपकी रसोई घर में बड़ी आसानी से मिल जाएंगी बड़ी इलायची। और आपको लेना है जायफल, 2 पीस जायफल के और 5 पीस बड़ी इलायची के और 20 ग्राम तुलसी के पत्ते। इन तीनों को कूट के गुड़ में मिला के आप अपने पशु को खिलाइए। सुबह शाम ऐसा करना है। ऐसा करने से आपके पशुओं को सर्दी लगने की समस्या बिल्कुल खत्म हो जाएगी। इसी तरह के छोटे छोटे फार्मूले आप हमेशा उपयोग कीजिए। धन्यवाद।